दोस्तों ये लड़की कोई गलत काम कर दी थी तो लड़का उसे पनिशमेंट दे रहा था तो लड़की बोल रही थी अरे दर्द हो रहा है छोड़ो ना, तो लड़का बोलता है अब ऐसा काम नहीं करना। फिर लड़की सोचने लगती है वैसे मैं इस बारे में क्यों सोच रही हूँ। फिर लड़की लड़के को गले लगाती है और बोलती है ठीक है आज से मैं ऐसा नौटी काम नहीं करूंगी। यह बोलकर लड़के को किस करती है। उसके बाद लड़का लड़की को उठाकर लेकर चला जाता है। उसके बाद लड़की यहाँ आती है और खुद से बोलती है वैसे अब मैं क्या करूँ। यह बोलकर कुछ सोच ही रही थी तभी यहाँ पर एक आदमी आता है और बोलता है तुम यहाँ क्या कर रही हो। लड़की को यहाँ का भोजन को देखकर मुंह में पानी आ जाता है। तभी यहाँ पर सीढ़ी से उतरते हुए लड़का आता है तो लड़की लड़के को दर्शाते हुए दिखाती है कि उसे अच्छे से दिखाई नहीं देता। दोस्तों क्या लड़की का बहाना पकड़ा जाएगा, देखेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में।